हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आवर न्यू वीडियो। फ्रेंड्स, आज हम सीखेंगे शरीर से निकलने वाली कुछ आवाज़ों के बारे में जिन्हें हम इंग्लिश में क्या कहते हैं। चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट हमारा जो वर्ड है वो है फार्ट। क्या है? फार्ट। यहाँ पर आपका आर जो है साइलेंट है, आपको आर को प्रोनाउंस नहीं करना है। फार्ट। फार्ट का मतलब होता है पादना। क्या बोलेंगे? पादना। अगला है हगना। हगना को हम इंग्लिश में कहते हैं पॉटी। क्या कहते हैं? पॉटी। अगला है डकार लेना। डकार लेना को हम कहते हैं इंग्लिश में बॉब। क्या कहते हैं? बॉब। यहाँ पर भी आर जो है साइलेंट है, आपको आर को प्रोनाउंस नहीं करना है। क्या कहेंगे? बॉब। इसको हम हिंदी में कहते हैं डकार लेना। खाना जब खाते हैं, ज़्यादा खाना खाने के बाद मुंह से एक आवाज़ निकलती है, उस आवाज़ को हम कहते हैं डकारना और इंग्लिश में कहेंगे बॉब। अगला है जम्भाई लेना। जम्भाई लेना का मतलब होता है कि जब आप सोते हो, सोकर उठते हो या फिर आपको नींद आती है बहुत, उस समय हमारा मुंह अपने आप खुलता है और उस समय सांस लेते हैं मुंह से, उसे हम कहते हैं यॉन। क्या कहते हैं? यॉन। अगला है फ्रेंड हिचकी। हिचकी को हम कहते हैं इंग्लिश में हिकअप। क्या कहेंगे? हिकअप। हिचकी। अगला है दांत झुंझुनाना। दांत झुंझुनाने को हम कहते हैं टीथ रैटलिंग। क्या कहेंगे? टीथ रैटलिंग। दांत अचानक से झंझनाना चालू करते हैं, जैसे कि आपने कुछ खा लिया ठंडा या बहुत गर्म, तो दांत झंझनाहट चालू होती है, उस दांत की झंझनाहट को हम कहते हैं टीथ रैटलिंग। अगला है छींकना। छींक जब हमें आती है उसे हम कहते हैं स्नीज। क्या कहेंगे? स्नीज। अगला है नाक में उंगली डालना। बहुत से लोग होते हैं जो हमेशा नाक में उंगली डाले रहते हैं और हमेशा नाक में उंगली डालते रहते हैं, उसे हम कहते हैं इंग्लिश में नोज पिकिंग। क्या कहेंगे? नोज पिकिंग। अगला है खांसना। खांसना को हम कहते हैं कफ। पेशाब करना। पेशाब करना को हम कहते हैं पी। क्या कहेंगे? पी। और पेशाब करना के लिए एक और वर्ड है, उसे हम कहते हैं पीस। क्या कहते हैं? पीस। और लास्ट हमारा है चिकोटी काटना। चिकोटी काटने को हम कहते हैं पिंच। आई होप फ्रेंड्स आपको आज की वीडियो समझ में आई होगी, सारे वर्ड समझ में आ गए होंगे शरीर से निकलने वाली आवाज़ों के बारे में। फ्रेंड्स, मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक शेयर करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।